हेलो बच्चों, आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे वाटर एनिमल्स नेम, मतलब पानी में रहने वाले जानवरों के नाम। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। ये है हर्मिट क्रैब। हर्मिट क्रैब को हिंदी में हर्मिट केकड़ा कहते हैं। बच्चों, ये है डॉल्फिन। डॉल्फिन को हिंदी में डॉल्फिन कहते हैं। ये है क्लोनफिश। क्लोनफिश को हिंदी में अनेमनी मछली कहते हैं। बच्चों, ये है जेलीफिश। जेलीफिश को हिंदी में जेलीफिश बोलते हैं। ये है सी हॉर्स। सी हॉर्स को हिंदी में समुद्री घोड़ा बुलाते हैं। समुद्री घोड़ा। ये है सी टर्टल। सी टर्टल को हिंदी में समुद्री कछुआ बोलते हैं। ये है श्रिम्प। श्रिम्प को हिंदी में झींगा बोलते हैं। झींगा। बच्चों, ये देखो स्टिंगरे। स्टिंगरे को हिंदी में स्टिंगरे बोलते हैं। स्टिंगरे। ये देखो, ये है स्टारफिश। स्टारफिश को हिंदी में तारा मछली बुलाते हैं। तारा मछली। ये है ऑयस्टर। ऑयस्टर को हिंदी में सीप बुलाते हैं। सीप। ये है ऑक्टोपस। ऑक्टोपस को हिंदी में अष्टबाहु बुलाते हैं। अष्टबाहु। बच्चों, ये है स्क्विड। स्क्विड को हिंदी में समुद्र फेनी कहते हैं। समुद्र फेनी। बच्चों, ये है शार्क। शार्क को हिंदी में हॉन्गर कहते हैं। हॉन्गर। ये है सील। सील को हिंदी में सील कहते हैं। सील। बच्चों, ये है ईल। ईल को हिंदी में सर्पमीन या बाम मछली कहते हैं। ये है स्वॉर्डफिश। स्वॉर्डफिश को हिंदी में ब्रॉड बिल कहते हैं। ब्रॉड बिल। ये है क्रैब। क्रैब को हिंदी में केकड़ा बोलते हैं। ये है एंजल फिश। एंजल फिश को हिंदी में एंजल फिश कहते हैं। ये है स्नेल। स्नेल को हिंदी में घोंघा बुलाते हैं। घोंघा। बच्चों, ये है क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ बुलाते हैं। मगरमच्छ। ये है फ्रॉग। फ्रॉग को हिंदी में मेंढक कहते हैं। मेंढक। ये है हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस को हिंदी में दरियाई घोड़ा कहते हैं। दरियाई घोड़ा। बच्चों, ये है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन ही बुलाते हैं। तो बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल बच्चेपुर एक्सप्रेस को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी और भी एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।